ये देखो, ये हमारी बिल्ली ये सारे दिन दूध पीती है, रात को भी, शाम को भी, दोपहर को भी, दिन को भी, हर टाइम दूध दूध। इसको दूध भी दे दिया और अभी मैं मांग लिया दूध। बताओ क्या करें। ये देखो, ये बिल्ली देख मांग रही है दूध। देखो गाइस, इस व्लॉग को कहते रही पेरेंट, और मेरा लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके और शेयर कर देना, लिख देना कमेंट में आरव जोशी। फिर ये व्लॉग को कहते हैं पर एंड, फिर कल मिल जाए नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग, बाय।